व्यूअर्स मैं अंदर बैठा हुआ था, थोड़ी देर हुई है, मैं स्कूल से वापस आया हूँ तो यहाँ पर सिस्टम बन गया था बारिश का। बारिश आ चुकी है, ये चेक करें व्यूअर्स। मैं अंदर बैठा हुआ था, मुझे पता ही नहीं चला बारिश बन रही है, मुझे पता ही नहीं चला। वैसे जल्दी बारिश आ चुकी है और सिस्टम बन चुका है फुल बारिश का। और अभी जो है वो आंधी चल रही है, ये चेक करें, फुल आंधी चल रही है। ये व्यूअर्स चेक करें, अच्छे अच्छे बादल बन चुके हैं, मतलब बारिश जो है वो आने वाली है। यहाँ से आप चेक करें व्यूअर्स। मेरी बाइक यहाँ बाहर खड़ी है तो मैं इस बाइक को घर के अंदर दाखिल करता हूँ क्योंकि ऊपर से दरख्त है ना, गिर सकते हैं इसके ऊपर। मैं आपको थोड़ी मौसम चेक करवाता हूँ और आंधी चेक करवाता हूँ कैसी आंधी चल रही है। कुछ मौसम यूँ बन चुकी है, ये चेक करें, अनकरीब बारिश आने वाली है। आंधी बहुत तेज़ चल रही है, बहुत तेज़ आंधी चल रही है, ये चेक करें। हल्की हल्की बारिश की बूंदी गिर रही है ज़मीन पर, हल्की हल्की। और इसके पीछे जो है ना गर्ज हो रही है, यहाँ पर गर्ज हो रही है। व्यूअर्स बारिश स्टार्ट हो चुकी है, मैं जाता हूँ अभी घर, इंशाल्लाह मैं वहाँ पर आपको व्यू दिखाऊंगा। और गर्ज जो है वो इस जगह पर आ चुकी है, तो गर्ज में मैं व्लॉग नहीं बनाऊंगा। अगर गर्ज नहीं हुई तो मैं आप तक वीडियो शेयर करूंगा। और अभी बारिश चल रही है, ये चेक कर सकते हैं आप, आपको बारिश की बूंदी नज़र आती होगी, ये चेक करें, ये ज़मीन पर बारिश की बूंदी गिरी है और अभी भी बारिश चल रही है। व्यूअर्स हल्की हल्की होकर बारिश बहुत तेज़ स्टार्ट हो चुकी है, ये चेक करें, यहाँ से आप चेक करें। अभी जो फसल अभी सूखना स्टार्ट हो चुके थे वो अभी साए हो जाएंगे, माशाल्लाह बहुत तेज़ बारिश स्टार्ट हो चुकी है। व्यूअर्स अभी मौसम जो है वो बहुत ही अच्छी बन चुकी है, क्योंकि अभी जो है ना बारिश अभी भी चल रही है थोड़ी बहुत, लेकिन बारिश अभी रुक गई है, काफ़ी बारिश रुक गई है। तो अभी जो सूरज है ना वो निकल आया है, ये चेक करें, बादलों से बाहर निकल आया है। तो इस सूरज की रोशनी में और इस जो है ना लाल कलर की ज़मीन में मज़ा आ रहा है। बस बहुत ही अच्छी मौसम बन चुकी है। तो व्यूअर्स इस अच्छी बहुत ही खूबसूरत मौसम में, खुशगवार मौसम में व्यूअर्स आज के व्लॉग का इंट्रो कर लेता हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अब्दुल हफीज़, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तरक्का स्टार्ट। कैसे उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैर खैरियत होंगे। आज का मज़ेदार व्लॉग यहाँ से करता हूँ स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब। मैं तो फिर वीडियो को करता हूँ यहाँ से स्टार्ट। व्यूअर्स अभी बारिश बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है और मौसम कुछ यूँ बनी हुई है, बादल थोड़े थोड़े आसमान पर हैं, बाकी बादल भी ख़त्म हो चुके हैं। तो व्यूअर्स अभी शाम का टाइम है, सूरज भी गुरूब हो चुका है। वेलकम टू बैक, गुड मॉर्निंग जनाब। सुबह सुबह का टाइम है, अभी मैं पहुंच चुका हूं। आप देख रहे होंगे इर्द गिर्द में सारा सावक ही सावक नज़र आ रहा है और यहाँ से सुबह हो चुकी है। तो बस पहुंच चुका हूं खेत के अंदर। तो सुबह सुबह का टाइम है और सुबह सुबह ही मैं आ गया था खेत के अंदर। मैंने कहा क्यों ना आपको सुबह का अच्छा व्यू शेयर करूं। बस डेली हमारे फसल में रौनक फैल जाती है, हर रोज़ डेली हम आते हैं ना, शाम को जाते हैं, सुबह आते हैं, तो हमारा सारा फसल जो है ना
वो अपनी चेंजिंग कर लेता है। एक दिन में सिर्फ 12 घंटे के अंदर फसल अपनी चेंजिंग कर लेता है। माशाल्लाह फसल का थोड़ा व्यू आप चेक कर लें कैसा है, ये चेक कर लें। माशाल्लाह क्या बात है। हम जब भी खेत में आते हैं तो हमारी दिल खुश हो जाती है, क्योंकि फसल इतना बड़ा फसल, इतना अच्छा फसल देखकर हमारी दिल खुश हो जाती है। तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए, वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा इस व्लॉग में। व्यूअर्स यहाँ से आप चेक करें, तरबूज का बीज फेंका हुआ है 2 जगहों पर। ये व्यूअर्स तरबूज का बीज इन्होंने फेंका है। जो तरबूज यहाँ खाते हैं ना, हमारे खेत वाले ही तरबूज जो खाते हैं वो यहाँ पर फेंक देते हैं। जिस जगह पर तरबूज खाएं उस जगह पर इस बीज को फेंक देते हैं, तो ये बीज ख़राब नहीं होगा, ये फिर उठा लेंगे। जिस जगह पर हम तरबूज खाएंगे उस जगह पर ही हम फेंक देते हैं उसका बीज। फिर जब ये बीज सूख जाएगा, इसका पानी जो है वो सूख जाएगा, फिर हम उठाकर एक बोरी में फिट कर देते हैं। तो इस तरीके से हम बोरे बनाकर बेचते हैं। व्यूअर्स गर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, ऊपर से इस सूरज की तपश और यहाँ पर गर्मी, और ये आप चेक करें दरख्त का एक पत्ता भी नहीं हिल रहा है, क्योंकि अभी हवा जो है वो नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो उसकी वजह से गर्मी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। एक तो सूरज की तपश, ऊपर से हवा बिल्कुल भी नहीं है, तो गर्मी हो चुकी है बहुत ज़्यादा। पहुंच चुके हैं चौरे के अंदर। यहाँ पर मैं पानी पीता हूँ, उसके बाद जी आपको कुछ न कुछ दिखाता हूँ, और कुछ मैं क्या करता हूँ वो आपको दिखाने वाला हूँ। जो मैं ज़िंदगी में करूँगा वही आप तक शेयर करता हूँ हमेशा। मटके का ठंडा पानी पी लिया, अभी निकलेंगे खेत की तरफ। व्यूअर्स आपको मैंने पिछली वीडियो में जो फसल दिखाया था, फसल तो वही का वही है। और मैंने पिछली वीडियो आपने अगर नहीं देखी तो मेरी पिछली वीडियो देखें, आपको इंशाल्लाह पता चलेगा कि हमारे खेत में फसल कैसा है। तो मैंने पूरा एक वीडियो बनाया है फसल के ऊपर, तो वो आप वीडियो चेक करें, इंशाल्लाह आपको उस व्लॉग में मज़ा आएगा। तो व्यूअर्स आपको थोड़ा और भी व्यू चेक करवाता हूँ, ये चेक करें माशाल्लाह बहुत अच्छी लुक दे रहा है। और ऊपर से बादल बने हुए हैं, खूबसूरत से बादल बने हुए हैं, और नीचे ग्रीनरी, क्या खूबसूरत मंजर है व्यूअर्स, ये चेक करें माशाल्लाह। यहाँ से माशाल्लाह व्यूअर्स तरबूज चेक करें, ये सारे खेत में से तरबूज फैले हुए हैं, ये चेक करें माशाल्लाह। यहाँ से माशाल्लाह चेक करें खरबूजा जो है वो लगा हुआ है, अभी तक ये कच्चा है, पका हुआ नहीं है। और यहाँ से आप चेक करें 2 तरबूजे लगे हुए हैं एक साथ, माशाल्लाह क्या बात है, बहुत अच्छे तरबूजे हैं और बड़े भी हो चुके हैं। ये चेक करें 2 तरबूजे एक साथ, माशाल्लाह। हर जगह पर आपको तरबूजे मिलेंगे, एक एक बेल में 10-10, 5-5 तरबूजे मिलेंगे आपको। खेत से जैसे ही घर आया हूँ तो यकदम बारिश स्टार्ट हो चुकी है, मुझे पता ही नहीं चला बारिश का। ये चेक करें बारिश चल रही है आपके सामने, यकदम बारिश स्टार्ट हो चुकी है, मुझे पता ही नहीं चला कि बारिश आने वाली है। ये चेक करें हल्के जो हैं बादल बने हुए हैं, उसमें से बारिश की बूंदें गिर रही है, तेज़ी से बारिश चल रही है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं आसमान सारा साफ़ है, लेकिन बारिश पता नहीं कहाँ से आ रही है, ये चेक करें। लेकिन बारिश चल रही है, आपके सामने बारिश चल रही है, ये चेक करें। Please like and subscribe.